सिल्लोड तालुक्यातील शिवना येथे ग्रामपंचायत प्रशासन व लाभार्थ्यांच्या तक्रारीच्या पार्श्वभूमीवर तहसील पुरवठा विभागाने पूर्वसूचना न देताच बुधवारी दुपारी दोन वाजता अचानक भेट दिली भेटीदरम्यान ग्रामपंचायतीने पदाधिकारी अधिकारी व सदस्य बाहेरगावी असल्या कारणामुळे पुरवठा विभागाने एका खासगी ठिकाणी दुकानदारांच्या उपस्थितीत लाभार्थ्यांच्या तक्रारी व जबाब नोंदून पंचनामा केला तर हा पंचनामा आम्हास मान्य नसल्याचा निर्वाळा येथील उपसरपंच डॉक्टर सलमान खान यांनी दिलाय तर ग्रामपंचायत प्रशासनाने आम्हाला सहकार्य केले नसल्याची स्पष्टोक्ती पुरवठा अधिकारी कोमल मनोरे यांनी न्यूज जी नाईन मराठीशी बोलताना दिली स्वस्त धान्य दुकाने वेळेवर उघडत नाही भावफलक लावलेले नाहीत राशन वाटपात पात राशन वाटपात पारदर्शकता राहिली नाही आधी अनेक लाभार्थ्यांच्या तक्रारीच्या अनुषंगाने येथील ग्रामपंचायत प्रशासनाने कठोर पाऊले उचलत स्वस्त धान्य दुकाने निलंबित करण्याचा ठराव घेतलाय तसेच पत्र तहसीलाच्या विभागालाही देण्यात आले होते त्यासंबंधी पुरवठा अधिकारी कोमल मनोरे यांनी बुधवारी अचानक भेट दिली त्यावेळी सरपंच कौशल्यबाई भाग डॉक्टर सलमान खान माजी सदस्य शेख सलीम कार्यालयात हजर नव्हते पुरवठा विभागाने एका खाजगी ठिकाणी लाभार्थ्यांच्या तक्रारी ऐकून घेत पंचनामा केला त्यानंतर हजर झालेले उपसरपंच डॉक्टर सलमान खान व माजी सदस्य शेख सलीम यांनी यावर हरकत घेत एका खाजगी ठिकाणी झालेला पंचनामा मान्य नसल्याचे सांगितले नायब तहसीलदार कोरोटा हमने शरण भुजोड़ा ने तहसीलदार को एच डी एम साहब को कलेक्टर साहब को और अपने अल्पसंख्या जिला विकास मंत्री अपने मंत्री अब्दुल सत्तार साहब उनको भी निवेदन दिए निवेदन देने के बाद में कुछ कार्रवाई नहीं हुई और उसके बाद में साहब को डबल निवेदन दिए हमने निवेदन तेईस तारीख को साहब को निवेदन दिए साहब ने भी तहसीलदार को दे दिए और नायब पुरोड़ा मैडम ये कल चौबीस तारीख बुध के दिन आने के बाद में तीन बजे गांव में आए तीन बजे गांव में आने के बाद में इसको ना बोलते हुए कोटे वालों के घर में बैठ के बहु जोशी के घर में बैठ के उन्होंने चौकसी करे चौकसी करने के बाद कुछ लोगों ने लाके मेरे को बताया कि भाई वो घर में बैठ के चौकसी करे उन्होंने उनके फेवर के कुछ लोगों को बिचारों को दबाव डाल के या कुछ कोटे वालों को जो गरीब लवार्ड दिए उनको कुछ गलत मैसेज देंगे भाई तुमको अनाज लग देंगे ऐसा बोलो कि हमको माल महीने के महीने बरबाद मिलता हमको कोई तकरार नहीं है ऐसे कोई पाँच पच्चीस लोगों के सहल ही है उन गाँव में से तो बाद में गाँव के लोग मालूम पड़ा मालूम पड़ने के बाद में ग्रामवासी लोगों को जमा हुए जमा होने के बाद जमा होने, जमा होने तो के बाद लोगों ने बोले कि भाई तुम ये कर रहे गलत कर रहे तुम जिस ग्राम में या सरपंच ग्राम सक ने अपने ग्राम पंचायत के लेटर पे और ग्राम सभा में ठराव लिए थे सूचक मैं था अनुमत दूसरा था एक और अनुमत सूचक ठहराव देने के बाद में उन्होंने हमको बताई नहीं और बताने के बाद में हमको चार बजे फोन करे चार बजे के बाद में, में फिर पाँच बजे ग्राम पंचायत अंदर बुलाए फिर मैंने कोरोना मैदान तहसीलदार उनको बताया कि भाई तुमने जो तो जो नियम है नियम से हमको नोटिस लिखे सरपंच ग्राम सब नोटिस देना था नोटिस देने के बाद तुम हम गाँव में डाउंडी देते थे लाभार्थी को और लाभार्थी नोटिस देने में बात नहीं तो ग्राम गांव में के लोगों को जमा थकरा के जो लोगों ने तक किए वो लोगों को बुला के सामने हमने पूछते थे किसको तो माल मिलता नहीं कि मिलता लोग को धूप पानी पानी रहता था तीन महीने का माल लाते एक महीने का में बाद बात थे बहुत देती थी जो महिला है महिला को गलत शब्द वापरते फोटो वाले और माल देने के बाद में इसको बोलते तुमको माल ले दे हम होटल ले लेते एडवास में तीन थी मेरे बात नहीं होटल लेने की बात नहीं गरीब लोग बेचारे बोले बापन में अवटर देते देने के बाद में क्या माल देती नहीं थी मेरा माल नहीं आ रहा है यहाँ उसके वजह से मैंने इस तरह मैंने को तगड़ा किया और तीस तारीख को जो कम सीएम मुख्यमंत्री एकनाथ नाथ सिंह शिंदे साहब आ रहे हैं सिल्लोड़ को हम वहाँ ऑपरेशन को बैठने प्रतिनिधि शेख नदीम न्यूज टूडे ट्वेंटी फोर